लेज़र कोटिंग में हमारे पास मुख्तलिफ साइज़ के कैसरोल, डीप कैसरोल, हांडी, फ्राई पैन, छोटे फ्राई पैन और सॉस पैन और शैलो हांडी भी तवे अवेलेबल है। इसमें हम आपको मुख्तलिफ साइज़ दिखाते हैं। इस फ्राई पैन में हमारे पास 3 साइज़ अवेलेबल है, 22 cm है, 24 cm है और 26 cm है। ये आप देख लीजिए, बहुत ही ज़बरदस्त क्वालिटी की प्रोडक्ट है। लेज़र कोटिंग हुई है, हनीकॉम पैटर्न इसके अंदर बनी हुई है। और बैक साइड आप चेक कर लें, SUS 316 हाई स्टील ग्रेडेड है और बैक साइड पे भी लेज़र कोटिंग हुई है। इसमें आप देखते ये कैसरोल भी आज स्टॉक में आए हुए हैं। इसमें भी 3 साइज़ अवेलेबल है, 24 cm, 26 cm है, 30 cm है और 28 cm है। ये आप देख ली, ये भी बहुत ही प्रीमियम प्रोडक्ट है। बहुत जल्द ये स्टॉक में ख़त्म हो जाते हैं और प्रीमियम प्रोडक्ट है। ये भी SUS 316 हाई स्टील ग्रेडेड है और हर किस्म की चूल्हे पर आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें डीप भी आते हैं। ये लेड चेक कर ले, हीट रेजिस्टेंस इसका लेड है, बहुत ही ज़बरदस्त क्वालिटी का। ये चेक कर, इसमें भी 3 साइज़ अवेलेबल हैं, 26 cm है, 28 cm है और 30 cm है। इसमें भी लेज़र कोटिंग हुई है और बैक साइड पे भी आप देख ले, SUS 316 हाई स्टील ग्रेडेड है। हर किस्म की चूल्हे पर आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। और हांडी आप देख ले, इसमें हमारे पास मुख्तलिफ साइज़ आते हैं, 36 cm है, 38 cm है और 40 cm है। इसमें 2 कलर आते हैं। ये ब्लैक में 40 अवेलेबल है और इसमें दूसरा कलर भी है, वो गोल्डन ग्रे कलर है, वो बहुत ज़बरदस्त क्वालिटी की है। इसका भी बैक साइड पे लेज़र कोटिंग हुई है, SUS 316 हाई स्टील ग्रेडेड है। और लीड चेक कर ले, कूल टच इसका लीड है। सॉस पैन देख लिए, सॉस पैन भी आए हैं। इसमें सिर्फ हमारे पास अवेलेबल है 18 cm का सॉस पैन है और ये भी SUS 316 हाई स्टील ग्रेडेड है और बैक साइड पे भी इसकी लेज़र कोटिंग हुई है और कूल टच इसके जो है हैंडल है। इस हमारे पास अभी तवे भी देख ले, इसमें हमारे पास 2 साइज़ अवेलेबल है, 34 cm है और ये 38 cm है। ये बहुत ही ज़बरदस्त क्वालिटी की है और दोनों साइड पे लेज़र कोटिंग हुई है। SUS 316 हाई स्टील ग्रेडेड है। ये देख ले, हर एक ऊपर स्टैंप वगैरह लगा हुआ है। ये तवे भी अवेलेबल है। इसमें भी हमारे पास डिफरेंट साइज़ के तवे अवेलेबल है। ये इस पर मुख्तलिफ कोटिंग हुई है और इसके मुख्तलिफ कोटिंग हुई है। और ये आप देख ले, शैलो कैसरोल देख ले, ये इसमें भी हमारे पास 3 साइज़ अवेलेबल है। बहुत ही ज़बरदस्त क्वालिटी का ये प्रोडक्ट है। इसमें भी 26 cm है, 28 cm है और 30 cm है। इसको आप कंप्लीट सेट भी परचेज़ कर सकते हैं और सिंगल पीस भी परचेज़ कर सकते हैं। ये भी SUS 316 हाई स्टील ग्रेडेड है, जर्मनी हैंडीक्राफ्ट है। और फ्राई पैन भी हमारे पास स्टॉक में आया है, ये आप देख लें। इसमें भी हमारे पास 3 साइज़ अवेलेबल है, 26 cm है, 28 cm है और 30 cm है। ये फ्राई पैन बहुत ही ज़बरदस्त क्वालिटी का है और बहुत ही ज़बरदस्त है। इसका लेड आप चेक कर ले, कूल टच इसका लेड है और इसका इंटीरियर आप देख ले, लेज़र कोटिंग हुई है, हनीकॉम पैटर्न इसके अंदर बनी हुई है और बैक साइड SUS 316 हाई स्टील ग्रेडेड है। ये पूरे पाकिस्तान में फ्री डिलीवरी के साथ अवेलेबल है, कैश ऑन डिलीवरी है। जब आप पहले पार्सल को तसल्ली के साथ चेक कर ले, उसके बाद राइडर को पेमेंट दे दे। अभी ऑर्डर के लिए नीचे शॉप नो पर क्लिक करें या हमारे साथ व्हाट्सएप पे रब्ता करें।